Hello student, let's start with another topic of power system stability, that is when your electrical power output has been reduced. तो हम एक्सटर्नेशन केसेस कंसिडर कर रहे हैं जिसमें हमने एक केस स्टडी किया व्हेन मैकेनिकल पावर इनपुट हैज बीन इंक्रीज्ड एंड नाउ वी आर स्टडिंग व्हेन इलेक्ट्रिकल पावर आउटपुट हैज बीन रिड्यूस्ड. सो आई हैव ऑलरेडी एक्सप्लेन ऑल द रीजंस व्हाई दिस हैपेंस, व्हाई इलेक्ट्रिकल पावर आउटपुट इज बीन रिड्यूस्ड इन आवर पावर सिस्टम नेटवर्क. सो in the previous lecture we have considered that the fault has been occurred in a double circuit line and it is a sustainable fault, or you can say the fault has not yet been cleared. And today we will study that again the fault has been occurred in a double circuit line, but the fault has been cleared after some time. So today my focus is on the factor, on the parameter critical clearing angle. So critical clearing angle ki jo numericals hai uska jo theoretical part hai, both are extremely important. So today my focus is on critical clearing angle, along with I will explain the case what will happen when the fault has been cleared after some time. So let's revise your equilibrium position, that is acceleration power is zero because your mechanical power is equal to your electrical power. Change in rotor angle with respect to time is zero because ns minus ns is zero. Now as I'm saying that there is a double circuit line and the fault has been occurred at any one middle of the line or between, whatever you can say, the fault has been occurred here. This is your generator, this is the generator reactance, and these two axles are the reactance of your transmission line. This is an infinite bus bar, V angle 0 degree, and this is the voltage of your generator with E angle delta. Now I'm saying that X is the reactance before the fault. This reactance plays a very important role during power system stability and to study the critical clearing angle. क्योंकि ये जो reactance है ये before the fault, during the fault and after the fault change करती है अपनी value. So when you say the value of X, what's the value of X here? XD plus the parallel combination of these two. So this is the value of X. So when X is the value of the reactance, the power angle curve will be, it looks like this. ये आपका पावर एंगल कर्व होगा, कर्व ए. जब आपकी रिएक्टेंस एक्स है, दिस इज द पावर एंगल कर्व विद लोड एंगल एंड पावर, दिस इज द हेल्दी कर्व, मतलब सिस्टम इज मूविंग विद अ इक्विलिब्रियम पोजीशन. फाइन, तो इस कर्व को जो है वो मैं ए पी एम साइन डेल्टा भी कह सकती हूँ, ठीक है ना, वेयर पी एम इज ई एफ वी टी एक्स. फाइन, दिस इज माई कर्व ए. Now what happens when the fault has been occurred? Let the fault has been occurred at this point. Now the equivalent reactance is, let it be X1, जो हम star delta series parallel combinations के through find out करते हैं. And you will find that the value of X1 you calculate is very much large as compared to the reactance before the fault. And these things will be more clear in the numericals. When we calculate X1, you will find it is more larger than the steady state reactance. So obviously if the value of this reactance increases, then the maximum power angle curve reduces with its maximum value. So I am saying that there is another curve, let it that curve be B, indicating PM2 sin delta. What exactly PM2? PM2 is nothing, the maximum power has been reduced by some factor because the reactance you have increased. When the reactance has been increased, then definitely the electrical power output has been reduced. So by what factor it has been reduced? So PM2 ko main likh sakti hu, PM2 is actually, let that factor be R1, R1 of PM, where R1 is nothing but the percentage by which the maximum power has been reduced. ठीक है, तो इसका अगर हम कर्व बी देखें तो कर्व बी जो होगा वो लगभग, जो अगर ये कर्व है तो कर्व बी जो है वो काफी, इसकी जो मैक्सिमम वैल्यू है, सपोज दिस इज पीएम, सो दिस विल बी पीएम टू. ये जो वैल्यू आप देख रहे हो, दिस इज पीएम टू. फाइन, और यू कैन से दिस पीएम टू इज एक्चुअली आर वन ऑफ पीएम. फाइन, मे बी 75% ऑफ पीएम, 25% ऑफ पीएम, डिपेंडिंग अपॉन द टाइप ऑफ फॉल्ट. नाउ शोइंग इट बाय कर्व बी. नाउ एक्स टू, एक्स टू आई एम सेइंग इज द रिएक्टेंस व्हेन द फॉल्ट हैज बीन क्लियर्ड. How the fault will be cleared? Definitely with the help of your protection scheme, with the help of your circuit breakers, relays, entire system will work to clear your fault. So when the fault has been cleared, there will be the another reactance, a new reactance will come, and that reactance is X2. You will find that the magnitude of this X2 is greater than X, but this value is less than X1.
The calculated value of reactance is, again I am saying, greater than the steady state value, but it is less than the x1. So again your power angle curve will take a new shape. Let that curve be C, and the maximum value again now has been changed. Let it be PM3. I am saying this is curve 3. Fine. So curve A, curve B, curve C. So curve A is the curve when the system is healthy. Curve B is the curve during the fault. That is, ये मैं हम पिछले lecture में भी इसको कर चुके हैं. During the fault जो हमारा curve है. Curve C हमारा कौन सा curve है? When the fault is, when your fault is cleared. ठीक है, when the fault is clear. Again this is PM3, so you can say PM3 definitely again कुछ value होगी PM के. PM is the maximum value of healthy curve, so maybe 75%, 25%, 10%, 20%, whatever it is. So again R2 will be that percentage by which the maximum value has been reduced. So I am saying now I am dealing with three curves, curve A, curve B and curve C. So curve A is PM sine delta, curve B is PM2 sine delta and curve C is PM3 sine delta. All the values has been changed because of the change in the value of the reactants X1, X, X1 and X2. Fine. So let's start how the system will move, how the system will react. So I am saying the electrical power has been reduced. So the fault has been cleared. The two cases let's study. This is the power and this is your rotor angle. This is your healthy curve. So my first operating point O I will show in that healthy curve. जो curve A में हम अपना operating point O show करेंगे, जहाँ पे आपके shaft power electrical power के बराबर है और आपका जो load angle चल रहा है वो चल रहा है delta naught. Fine. So delta naught जो आपका angle है, ये आपका steady state value का angle है. यानी जब आपका system stable था, shaft power electrical power के इस समय बराबर चल रही है, ठीक है? So load angle जो rotor का है वो delta naught है. Now what happens? Suddenly the fault has been occurred. जैसे ही आपके system में fault होगा, then what we have to deal with the curve B. Okay, this is your curve B. तो जो आपका ये curve B है, we have to deal with this curve. तो operating point O से O dash पे shift हो जाएगा. ठीक है, तो अब आप जो भी acceleration effect समझाएंगे वो आपने इस curve B के across समझाना है. So this is your curve B. ठीक है, तो जैसे ही आपका ऑपरेटिंग पॉइंट क्या होगा, हेल्दी कर्व से कर्व बी में शिफ्ट हो जाएगा. कर्व बी इज अ कर्व विच हैज टेकन शेप ड्यूरिंग द फॉल्ट. तो अब आपके सिस्टम में क्या होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिकल पावर, आप देखिए यहाँ पे आपका शेफ्ट पावर है, तो मैंने इसको एक ब्लू लाइन से इंडिकेट कर दिया है. दिस ब्लू लाइन इंडिकेट द शेफ्ट पावर. सो जैसे ही आपकी इलेक्ट्रिकल पावर, ये दिस इज दिस कर्व इंडिकेटिंग एन इलेक्ट्रिकल पावर आउटपुट. तो जैसे ही आपकी इलेक्ट्रिकल पावर आउटपुट आपके शेफ्ट पावर के कंपैरेटिवली रिड्यूस होती है, उसी समय आपके सिस्टम में क्या शुरू हो जाएगा, एक्सलरेशन इफेक्ट, दैट योर रोटर एंगल विल स्टार्ट इंक्रीजिंग. एक्सलरेशन एंड डी एक्सलरेशन आई एम नॉट एक्सप्लेनिंग हियर, एज आई एम टोल्ड यू दैट माई फोकस इज एंटायरली ऑन द क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल. सो टू अंडरस्टैंड द एक्सलरेशन एंड डी एक्सलरेशन इफेक्ट यू कैन गो थ्रू द प्रीवियस लेक्चर्स. Now acceleration will take place और rotor angle will increase. तो आप देखेंगे कि इस O dash से P point तक आपका acceleration effect हो रहा है. All the dotted line you can see is the accelerating area, area where your rotor is gaining the kinetic energy. अब आप देखो ये delta C, ये delta C actually क्या है, हमारा critical clearing angle है. अब देखिए इसका क्या मतलब है, जैसे ही आपका पॉइंट, मैंने देखिए P से P डैश पे यहाँ पे शिफ्ट किया हुआ है कर्व C पे, इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि जब आपका सिस्टम एक्सेलरेट कर रहा था फ्रॉम O डैश टू P, इस पर्टिकुलर पॉइंट पे आपके सिस्टम में फॉल्ट क्लियरेंस हो चुकी है. यानी जो भी आपके सिस्टम में फॉल्ट आया होगा वो फॉल्ट क्लियर हो गया है. क्लियर होते ही अब जो ऑपरेटिंग पॉइंट है वो P से P डैश पे शिफ्ट हो जाएगा, यानी कर्व C में शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि अब आपकी जो मैक्सिमम पावर कर्व है वो PM2 नहीं है, PM3 है, क्योंकि फॉल्ट हैज बीन क्लियर, फॉल्ट हैज टेकन, सॉरी पावर एंगल कर्व हैज टेकन अ न्यू शेप एंड दैट इज योर कर्व C शेप. सो ऑपरेटिंग पॉइंट ड्यूरिंग एक्सलरेशन
When the acceleration was going on, now the operating point jumps from P to P dash. अब जो deacceleration effect होगा, वो आप study करोगे curve C में, not in curve B. Fine. तो अब ये जो acceleration आप देख रहे हैं dotted line से जो मैंने दिखाया, this is a deaccelerating area. Fine. So from O dash to P, the rotor will accelerate. From P dash to R, or you can say from point B to C, there will be a deacceleration effect. Fine. So what exactly delta C is and what exactly delta M is? तो आपके सिस्टम में आपको एक चीज ध्यान रखनी है, O dash, Q and R. This O, Q and R are the equilibrium points, the point where you will find your shaft power is equal to electrical power. This is the point Q and R where shaft power is going to be equal to electrical power. ठीक है, तो यहाँ पे मैंने इसको shaft power को दिखाया है blue line से. ये delta C जो मैं आपको दिखा रही हूँ, इसे मैं कह रही हूँ critical clearing angle. What exactly critical clearing angle is? Critical clearing angle क्या कहता है कि अगर आपका फॉल्ट इस पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस एंगल पे समझ लीजिए, अगर क्लियर हो गया है तो आपका सिस्टम स्टेबल हो जाएगा. इतने एंगल पे, यानी डेल्टा सी मान लीजिए आपका, मैं 25 डिग्री अज्यूम करती हूँ, मान लीजिए डेल्टा नॉट 15 डिग्री और मैं डेल्टा सी 25 डिग्री अज्यूम करती हूँ रोटर एंगल. तो मेरा कहने का मतलब है कि जब आपका रोटर 25 डिग्री तक पहुंच रहा है, तो 25 डिग्री तक पहुंचते पहुंचते अगर आपने फॉल्ट क्लियर कर लिया एट डेल्टा सी और बिफोर डेल्टा सी, अगर आपका फॉल्ट क्लियर हो गया है तो सिस्टम आपका स्टेबल हो जाएगा. अदरवाइज योर सिस्टम विल लूजेज इट सिंक्रोनिज्म. क्यों ऐसा क्यों होता है? देखिए, दिस इज योर डी एक्सलरेटिंग एरिया, ठीक है, एंड हेयर आई एम शोइंग एन एंगल डेल्टा एम. एट विच पॉइंट आई एम शोइंग? एट द पॉइंट आर. इफ योर डी एक्सलरेशन एरिया एक्सीड्स डेल्टा एम, यानी अगर आपका डी एक्सलरेटिंग एरिया इस आर पॉइंट से ज्यादा एक्सीड कर जाता है, मान लीजिए आर पॉइंट तक आपका सिस्टम जो है वो डी एक्सलरेट नहीं हो पाता है, तो डी एक्सलरेशन का मतलब क्या है कि यहां पे जितनी भी उसने काइनेटिक एनर्जी गेन की होगी, यहां पे वो लूज करेगा. अगर यहां पे लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी इस पॉइंट आर पॉइंट तक आते आते या इस डेल्टा एम एंगल तक आते आते वो लूज नहीं करता, इससे ज्यादा एक्सीड कर जाता है, तो इट मीन्स दिस इंडिकेट्स दैट नाउ योर सिस्टम इज गोइंग अंडरगोइंग लॉस ऑफ सिंक्रोनिज्म कंडीशन, यानी इट इज एन इनस्टेबिलिटी कंडीशन. तो आखिर जितनी भी उसने गेन किया है काइनेटिक एनर्जी, उतनी की उतनी उसको लॉस करनी है. तो या तो वो डेल्टा एम एंगल तक सारी लॉस कर ले या उससे पहले लॉस कर ले डेल्टा एम, या ये मैक्सिमम एंगल है जिसके बाद सिस्टम आपका सिंक्रोनिज्म लूज करेगा. अब देखिए डेल्टा सी क्या दे रहा है आपको, डेल्टा नॉट से डेल्टा सी क्या एंगल है? एक्सलरेशन, ठीक है, यानी गेन ऑफ काइनेटिक एनर्जी. अगर मैं डेल्टा सी आपका एंगल या आपका फॉल्ट क्लीयरेंस, जैसे सपोज मैं डेल्टा नॉट कह रही हूं आपको 15 डिग्री और लेट इट बी मैं डेल्टा सी आपको 25 डिग्री बोल रही हूं, तो अगर मेरा जो एक्सेलरेशन एरिया वो 25 डिग्री तक खत्म नहीं हुआ, 25 डिग्री से एक्सीड होके मान लीजिए 35 डिग्री, 50 डिग्री या 60 डिग्री तक पहुंच रहा है, तो ऑब्वियसली मेरा डी एक्सेलरेशन एरिया भी बढ़ जाएगा. मान लीजिए मेरा फॉल्ट यहां पे क्लियर ना होके मेरा फॉल्ट जो है वो इस पॉइंट पे क्लियर होता है, ठीक है, तो मेरा ऑपरेटिंग पॉइंट यहां पे शिफ्ट होगा पी से पी डैश, ठीक है ना. तो मान लीजिए मेरा फॉल्ट 25 पे, मैंने क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल दिया 25, किसी वजह से वो क्लियर नहीं हुआ 25 पे, वो इस पर्टिकुलर एंगल पे मान लीजिए 35 40 अबव एंगल पे क्लियर होता है, तो ऑपरेटिंग पॉइंट मेरा यहां शिफ्ट ना होकर यहां पी से पी डैश पे शिफ्ट होगा और डी एक्सलरेशन एरिया मेरा इस यहां से स्टार्ट होगा. तो यू कैन इमेजिन कि यहां से लेके यहां तक, यानी इस पी से लेके इस ओ डैश तक एक्सलरेशन होता रहा, तो जितनी भी उसने काइनेटिक एनर्जी गेन की होगी अब उसे सारी लॉस करनी है, और लॉस करने के लिए अब उसके पास कितना टाइम है? पी डैश से लेके आर तक का. तो वो पी डैश से लेके आर तक के अंदर अपनी लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी को नहीं कर पाएगा, यानी जितनी भी उसने गेन किया था आरपीएम वो उसे लॉस नहीं कर पाएगा, क्योंकि अगर उसने काइनेटिक एनर्जी को लॉस नहीं किया तो उसकी जो रोटर की स्पीड है वो रिड्यूस, इसका मतलब नहीं हो रही है,
रोटर की स्पीड अगर रिड्यूस नहीं हो रही है और कंटिन्यूअसली बढ़ रही है, इसका मतलब है कि इनस्टेबिलिटी कंडीशन है। तो अगर आपका शिफ्टिंग पॉइंट पी से यहाँ पे पहुंच गया है तो डी एक्सलरेशन एरिया भी तो आपका उतना ही आगे एक्सटेंड कर जाएगा, और अगर आपका डी एक्सलरेशन एरिया और आगे एक्सटेंड हो गया, दिस इंडिकेट्स कि रोटर जो है वो अपने आरपीएम रिड्यूस नहीं कर पा रहा है, रोटर जो है वो अपनी काइनेटिक एनर्जी जो उसने गेन की थी उसे लूज नहीं कर पा रहा है। देयरफॉर द सिस्टम हैज now under in threat of instability condition. So critical clearing angle की अगर हम definition दें, critical clearing angle वो angle है जहां पे हम हमारा जो fault है वो clear हो जाना चाहिए। तो critical clearing angle से आपका operating point shift हो जाता है और तुरंत deacceleration start हो जाती है। इतना एरिया आपका एक्सेलरेशन है, अगर आपने एक्सेलरेशन एरिया बढ़ा दिया तो उतना ही आपको डी एक्सेलरेशन एरिया आगे चाहिए, बिकॉज वी नो दैट एरिया ए वन शुड बी इक्वल टू एरिया ए टू। तो एरिया ए टू अगर आपने एक्सटेंड कर दिया डेल्टा एम से आगे, अगर आपने एक्सटेंड कर दिया, इट मीन्स नाउ योर सिस्टम इज गोइंग अंडर अनस्टेबिलिटी कंडीशन। यानी अगर मैं आपको बताऊं कि क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल की हमारी डेफिनेशन क्या होगी, इट इज द एंगल ऑफ द फॉल्ट क्लियरेंस। If the angle of clearance exceeds a critical clearing angle value, then the system is unstable. Otherwise, it is stable. नहीं तो वो stable कहलाएगा. So it is very very important. तो इसका मतलब ये है कि आपका जो critical clearing angle होता है उतना ही time आपके पास होता है fault को clear करने का. यानी delta naught से delta c जाने में उसे अगर 1 second या fraction of second जितना लग रहा है उतना ही time आपकी protection scheme के पास है fault को clear करने का. नहीं तो equal area criteria का जो ये concept है उसको ये fulfill नहीं कर पाएंगे और system जो है वो synchronism lose कर जाएगा. क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल के अंदर सबसे इसकी जो डेफिनेशन भी इम्पॉर्टेंट है, इसका जो फॉर्मूला है वो भी इम्पॉर्टेंट है. सो लेट्स ड्राइव इट्स फॉर्मूला. एज आई टोल्ड यू एरिया ए वन शुड बी इक्वल टू एरिया ए टू, यानी आपका एक्सेलरेटिंग एरिया शुड बी इक्वल टू योर डी एक्सेलरेटिंग एरिया. फाइन. सो बेसिकली फ्रॉम डेल्टा नॉट टू डेल्टा एम आपको हमें इसको इंटीग्रेट करना है, जो भी हमारा इक्वल एरिया का कंसेप्ट है, एरिया ए वन एंड एरिया ए टू. फ्रॉम डेल्टा नॉट टू डेल्टा सी आर इज योर क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल डेल्टा सी आर. सो दिस इज द इक्वेशन. एंड फ्रॉम डेल्टा सी आर टू डेल्टा एम दिस इज द अनदर इक्वेशन. फाइन. सो वी नो दैट योर एक्सेलरेशन पावर इज नथिंग बट योर शेफ्ट पावर माइनस योर इलेक्ट्रिकल पावर, एंड योर इलेक्ट्रिकल पावर इज नथिंग बट पी एम साइन डेल्टा. फाइन. तो यही मैंने इसके अंदर यूज किया है, शेफ पावर माइनस पी एम साइन डेल्टा. सो दिस इज एरिया ए वन एंड दिस इज योर एरिया ए टू. नाउ इंटीग्रेटिंग फ्रॉम डेल्टा नॉट टू डेल्टा सी आर एक्सलरेटिंग एरिया विथ कर्व नंबर बी, दैट इज योर पी एम टू कर्व. नाउ फ्रॉम डेल्टा, दिस इज योर डी एक्सलरेटिंग एरिया डेल्टा सी आर टू डेल्टा एम अलॉन्ग विद द कर्व पी एम थ्री, दैट इज योर कर्व सी. फाइन. सो जब आप डेल्टा नॉट टू, ध्यान रखें डेल्टा नॉट टू डेल्टा सी आर ले रहे हैं, डेल्टा नॉट टू डेल्टा सी आर ले रहे हैं तो हम कर्व बी के रिस्पेक्ट में देख रहे हैं, और जब हम डेल्टा सी टू डेल्टा एम देख रहे हैं तो ऑब्वियसली हम कर्व सी के अक्रॉस देख रहे हैं. फाइन. सो डेल्टा नॉट टू डेल्टा सी आपका कर्व बी है और डेल्टा सी टू डेल्टा एम आपका कर्व सी है. ठीक है, इसके थ्रू अब हम इसको ड्राइव करेंगे. नाउ अब आपने कुछ नहीं करना, बस इसको इंटीग्रेट करते हुए मूव करिए. शाफ्ट पावर को डेल्टा नॉट से डेल्टा सी आर के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट किया है. साइन डेल्टा आपका माइनस कॉस डेल्टा होता है डेल्टा नॉट से डेल्टा सी आर. सिमिलरली पीएम साइन डेल्टा इज योर पीएम थ्री माइनस कॉस डेल्टा, इंटीग्रेट विद इन द लिमिट्स ऑफ डेल्टा सी आर एंड डेल्टा एम. सिमिलरली शाफ्ट पावर लोड एंगल को आपने इसके रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट किया है. नाउ आफ्टर दैट व्हाट हैपेंस, इसको इसमें इसकी जो लिमिट्स हैं वो आप इसके अंदर प्लेस कर दीजिए. डेल्टा के अंदर डेल्टा सी आर डेल्टा नॉट, सिमिलरली पीएम थ्री के अंदर मैंने क्या किया है डेल्टा एम की वैल्यू पुट की है और यहाँ पे डेल्टा सी आर की वैल्यू. पीएसएच लोड एंगल, लोड एंगल में डेल्टा एम डाल दीजिए, इधर डेल्टा सी आर डाल दीजिए. नाउ व्हाट हैपेंस, इसके अंदर आप क्या करिए, मैंने शाफ्ट पावर जो है वो मैंने यहाँ पे ले आइए इसको राइट हैंड साइड और की वैल्यू लेफ्ट हैंड साइड मूव कर दीजिए. देन यू विल फाइंड डेल्टा सी आर से डेल्टा सी आर कैंसिल हो जाएगा, पीएम टू की वैल्यू ये रही और पीएम थ्री की वैल्यू मैंने यहाँ लेफ्ट ये वैल्यू उठा के मैंने लेफ्ट हैंड साइड में लिख दी. ऑल दीज थिंग्स आर नाउ इक्वल टू जीरो. अनदर
PSH is your delta M minus, kyunki ye dono cancel ho jayenge, so you will left with delta M minus delta naught. You will left with minus PM2 cos delta naught plus PM2 cos delta CR plus PM3 cos delta M minus PM3 cos delta CR. This is nothing but your mathematical equation, general equation hai, isko aap bas aap solve karte rahenge. And after that you will find that you will left with the PSH delta M minus delta naught plus cos delta CR PM2 minus PM3 plus PM3 cos delta M minus PM2 cos delta naught. All these things are now equal to 0. हम इसे equate कर रहे हैं. So cos delta CR is equal to, इसमें हमें निकालना क्या है, critical clearing angle. So cos delta CR की जो value है उसको आप यहाँ ले लीजिए और बाकी सारी values को आप यहाँ ले लीजिए. Now you will left with the equation of cos delta CR which is equal to PSH delta M minus delta naught plus PM3, that is your curve C maximum value, cos delta M minus, this is minus sign, PM2 cos delta naught. PM2 is what? Your maximum value of curve B upon PM3 minus PM2. जब आप इसको solve करते हुए आएंगे, then you will find that this is the value of your critical clearing angle. So ये जो value आप देख रहे हो critical clearing angle की, it is very very important, क्योंकि ये आपके exams में आती है, theoretically proof करना भी आता है. और इसको ये भी, इसके अंदर जो सबसे important है कि form जो आपका numerical आएगा उसमें critical clearing angle जो है वो निकालना आता है, या कभी यार critical clearing angle की value दी होती है तो delta naught निकाल लीजिए, delta m निकाल लीजिए, pm3 की value निकाल लीजिए. So you have to go through the numericals to understand the critical clearing angle. So the most important thing is that when we talk about definition, so today at least we have learned that what exactly critical clearing angle is. So critical clearing angle, ध्यान रखिए, बहुत important point है कि critical clearing angle का मतलब होता है जब आपके system वो एंगल, वो पॉइंट, वो टाइम जिस पे आपके फॉल्ट का क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो आपका सिस्टम इक्वल एरिया क्राइटेरिया को फॉलो नहीं करेगा और सिस्टम जो है वो सिंक्रोनिज्म लूज कर जाएगा. क्योंकि आपको बहुत अच्छे से ये क्लियर होना चाहिए दैट एरिया ए वन शुड बी इक्वल टू एरिया ए टू. तो गेन ऑफ काइनेटिक एनर्जी को लॉस ऑफ काइनेटिक एनर्जी के अगर हमें बराबर करना है तो ये बहुत जरूरी है कि आपका जो सिस्टम है वो क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल से पहले या एटलीस्ट क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल पे आपका सिस्टम अपना ऑपरेटिंग पॉइंट पी से पी डैश पे शिफ्ट करके डी एक्सलरेशन स्टार्ट कर दे. डी एक्सलरेशन एरिया में मैंने मैक्सिमम एंगल दिखाया डेल्टा एम. डी एक्सलरेशन जो है वो आपका डेल्टा एम से पहले भी खत्म हो सकता है, ठीक है ना. डिपेंड्स कि उसने कितना काइनेटिक एनर्जी गेन किया, तो वो डेल्टा एम से पहले भी रिड्यूस हो सकता है. बट डेल्टा एम से आगे अगर आपका एंगल, क्योंकि ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है, ये इक्विलिब्रियम पॉइंट भी हमने गिवन किया हुआ है, अगर इससे आगे अगर वो डेल्टा एम से आगे शिफ्ट हो जाएगा तो आपका सिस्टम जो है वो एरिया ए वन इज इक्वल टू एरिया ए टू का जो फंडा है उसको क्लियरेंस नहीं देगा. सो क्रिटिकल क्लियरिंग एंगल इज एक्सट्रीमली इंपॉर्टेंट एट विच द फॉल्ट नीड्स टू बी क्लियर, अदरवाइज द सिस्टम विल अंडरगो अनस्टेबल कंडीशन. फाइन, थैंक यू सो मच. नेक्स्ट टाइम हम डेल्टा एम के बारे में और डिटेल स्टडी करेंगे.